ଜଙ୍ଗଲର ଏକ ଗଛରେ ଛୋଟ ଘର କରି ଗୋଟେ ଚଢ଼େଇ ତା ପରିବାର ସହ ରହୁଥିଲା। ବାପା ଚଢ଼େଇ ସେ ଜଙ୍ଗଲରେ ରହୁଥିବା ଏକ କୃଷକ ଚଢ଼େଇ ପାଖରୁ ତରଭୁଜ କିଣି ବଜାରରେ ନେଇ ବିକ୍ରି କରୁଥିଲା। ଘରେ ମାଆ ଚଢ଼େଇଟି ତା ଛୁଆର ଦେଖାଶୁଣା କରୁଥିଲା। ଏମିତି ହସଖୁସିରେ ତାଙ୍କ ଜୀବନ କଟୁଥିଲା। ହେଲେ ହଠାତ୍ ବାପା ଚଢ଼େଇର ଦେହ ଖରାପ ହେବା ଯୋଗୁଁ ତାର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଗଲା। ମାଆ ଚଢ଼େଇ ଆଉ ତାର ଛୁଆ ଏକା ହୋଇଗଲେ। ଘର ଚଳାଇବା ପାଇଁ ମାଆ ଚଢ଼େଇଟି ସେଇ କୃଷକ ଚଢ଼େଇ ପାଖରୁ ତରଭୁଜ କିଣି ବଜାରରେ ବିକ୍ରି କରିବା ଆରମ୍ଭ କଲା। ଆରେ ମା, କୁଆଡ଼େ ଗଲୁ? ମୋ ତରଭୁଜ ଝୁଡ଼ିଟା ଆଣିଦେଲୁ, ଶୀଘ୍ର ତରଭୁଜ ତୋଳି ବଜାରକୁ ଯିବି। ମା, ତୁମେ ଚିନ୍ତା କରନି, ମୁଁ ତରଭୁଜ ତୋଳି ଝୁଡ଼ିରେ ରଖିଦେଇଛି, ଏବେ ଝୁଡ଼ି ନେଇ ବଜାରକୁ ଯାଅ। ମୋ ସୁନା ଝିଅ, ଆରେ ମା, ବଜାରରୁ ଫେରିବା ବେଳେ ତୋ ପାଇଁ କିଛି ଆଣିଦେବି କି? ନା ମା, ମୋର କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ, ତୁମେ ଖାଲି ଘରକୁ ଶୀଘ୍ର ଫେରି ଆସିବ। ହଉ, ମୁଁ ଏବେ ଯାଉଛି, ମୁଁ ତୋ ପାଇଁ ଖାଇବା ରାନ୍ଧି ଦେଇଛି, ତୁ ଖାଇବା ଖାଇ ଦେଇଥିବୁ, ମୁଁ ଶୀଘ୍ର ଘରକୁ ଫେରି ଆସିବି। ତାପରେ ମା ଚଢ଼େଇ ଫଳ ଝୁଡ଼ି ନେଇ ବଜାରକୁ ଗଲା ବିକ୍ରି କରିବା ପାଇଁ। ସେ ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ବସି ତରଭୁଜ ବିକ୍ରି କରୁଥିଲା, ଠିକ୍ ତା ପାଖରେ ହିଁ ଗୋଟେ କାଉ ବି ତରଭୁଜ ବିକ୍ରି କରୁଥିଲା। ସେ କାଉ ଥିଲା ବହୁତ ଲୋଭୀ ଆଉ ଦୁଷ୍ଟ ସ୍ୱଭାବର। ସେ ତାର ସବୁ ତରଭୁଜରେ ଔଷଧ ମିଶାଇ ବିକ୍ରି କରୁଥିଲା। ଔଷଧ ମିଶାଇବା ଯୋଗୁଁ କାଉର ତରଭୁଜ ଖାଇବାକୁ ଭଲ ଲାଗୁନଥିଲା। ଅଧିକାଂଶ ତରଭୁଜ ପଚା ବାହାରୁଥିଲା, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଜଙ୍ଗଲର ସବୁ ଚଢ଼େଇ ମା ଚଢ଼େଇ ପାଖରୁ ତରଭୁଜ କିଣୁଥିଲେ। ଏସବୁ ଦେଖି ଦେଖି କାଉ ମନେ ମନେ ଚଢ଼େଇକୁ ବହୁତ ରାଗୁଥିଲା। ସମସ୍ତେ ଏହି ଚଢ଼େଇ ପାଖରୁ ହିଁ ତରଭୁଜ କିଣୁଛନ୍ତି, ତା ପାଇଁ ମୋ ପାଖରୁ କେହି ତରଭୁଜ କିଣୁନାହାନ୍ତି। ଏହି ଚଢ଼େଇ ଯଦି ବଜାରକୁ ନ ଆସିବ, ସମସ୍ତେ ବାଧ୍ୟ ହୋଇ ମୋ ପାଖରୁ ହିଁ ତରଭୁଜ କିଣିବେ, ମୋତେ କିଛି ଗୋଟେ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଏମିତି ଚିନ୍ତା କରି କାଉ ଗଲା ସିଧା ସେ କୃଷକ ଚଢ଼େଇ ପାଖକୁ ଆଉ ତାକୁ କହିଲା, ଆରେ କୃଷକ ଚଢ଼େଇ, ମୁଁ ତୋର ସବୁ ତରଭୁଜ କିଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଚଢ଼େଇ ତତେ ଯେତିକି ଟଙ୍କା ଦେଉଛି, ମୁଁ ତତେ ତାଠୁ ଦୁଇ ଗୁଣା ଦାମ୍ ଦେବି। ତୁ ସେ ଚଢ଼େଇକୁ ଆଉ ତରଭୁଜ ଦେବୁନି, କାଲିଠୁ ମୁଁ ତୋର ସବୁ ତରଭୁଜ ନେବି। ନା ନା କାଉ, ଚଢ଼େଇର ସ୍ୱାମୀ ମରିଯିବା ପରେ ସେ ବହୁତ କଷ୍ଟରେ ତା ଘର ଚଳାଉଛି, ତୁ ମୋତେ ଯେତେ ଟଙ୍କା ଦେଲେ ବି ମୁଁ ତତେ ମୋ ତରଭୁଜ ଦେଇପାରିବିନି, କେବଳ ଚଢ଼େଇ ମୋଠୁ ତରଭୁଜ ନେବ। କୃଷକ ଚଢ଼େଇର ଏପରି କଥା ଶୁଣି କାଉ ବହୁତ ରାଗିଗଲା ଆଉ ଘରକୁ ଫେରିଆସିଲା। ସେ ମନରେ ଚିନ୍ତା କଲା, ସେ କୃଷକ ଚଢ଼େଇର ଏତେ ସାହସ, ସେ ମୋତେ ତରଭୁଜ ଦେବାକୁ ମନା କଲା, ମୁଁ ତାକୁ ଜମା ବି ଛାଡ଼ିବିନି, ମୁଁ ତା ଜମିରେ ବିଷ ଔଷଧ ପକାଇ ତାର ସବୁ ତରଭୁଜ ନଷ୍ଟ କରିଦେବି, ତାପରେ ଦେଖିବି ସେ କେମିତି ଚଢ଼େଇକୁ ତରଭୁଜ ଦେବ। ରାତିରେ କାଉ କୃଷକ ଚଢ଼େଇର ଜମିକୁ ଗଲା ଆଉ ସବୁ ତରଭୁଜରେ ବିଷ ଔଷଧ ଛିଞ୍ଚିଦେଲା। ଏବେ ଦେଖିବି ସେ ଚଢ଼େଇ କେମିତି ତରଭୁଜ ବିକ୍ରି କରିବ। ସକାଳେ କୃଷକ ଚଢ଼େଇ ତା ଜମିକୁ ଆସି ଦେଖିଲା ତାର ସବୁ ତରଭୁଜ ପଚି ନଷ୍ଟ ହୋଇଯାଇଛି। କିଛି ସମୟ ପରେ ମା ଚଢ଼େଇ ବି ସେଠାକୁ ଆସିଗଲା ଆଉ ଜମିର ଏ ଅବସ୍ଥା ଦେଖି ଦୁଃଖୀ ହୋଇଗଲା। କୃଷକ ଚଢ଼େଇ, ତରଭୁଜ ସବୁ ନଷ୍ଟ ହେଲା କେମିତି? କିଏ ଏମିତି କରିପାରିଲା? ମୁଁ ଜାଣିନି ଚଢ଼େଇ, ସକାଳେ ଆସି ମୁଁ ଏସବୁ ଦେଖୁଛି, ମୁଁ ବହୁତ ପରିଶ୍ରମ କରି ତରଭୁଜ ଚାଷ କରିଥିଲି, ଏବେ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି? ଚିନ୍ତା କରନି, ଯିଏ ତୁମର କ୍ଷତି କରିଛି ସେ କେବେ ବି ଭଲରେ ରହିପାରିବନି, ଭଗବାନ ସବୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି, ସେ ତାକୁ ନିଶ୍ଚୟ ଶାସ୍ତି ଦେବେ। ଏମିତି ସେ ଦୁଇଜଣ ବହୁତ ମନ ଦୁଃଖ କଲେ। ତାପରେ ମା ଚଢ଼େଇ ତା ଘରକୁ ଫେରିଗଲା। ବଜାରରେ ଆଉ ଫଳ ଦୋକାନ ନଥିବାରୁ ବାଧ୍ୟ ହୋଇ ସବୁ ଚଢ଼େଇ କାଉ ପାଖରୁ ପଚା ବାସି ତରଭୁଜ କିଣୁଥିଲେ। ଏମିତି କିଛି ଦିନ ବିତିଗଲା। ମା ଚଢ଼େଇ ତା ଘରେ ଯାହା ବି ଖାଇବା ରଖିଥିଲା ସବୁ ସରିଗଲା। ମା, ଭାରି ଭୋକ ଲାଗୁଛି, ଘରେ ଖାଇବାକୁ କିଛି ନାହିଁ, ଏମିତି ଯଦି ଚାଲିବ ମୁଁ ତ ଭୋକରେ ମରିଯିବି। ଛି ମା, ଏମିତି ଅଶୁଭ କଥା କହନି, ମୁଁ ବାହାରକୁ ଯାଉଛି, ଯଦି କିଛି ଖାଇବା ପାଇବି ତୋ ପାଇଁ ନେଇ ଆସିବି। ଏମିତି କହି ମା ଚଢ଼େଇ ଖାଇବା ଖୋଜିବା ପାଇଁ ବାହାରକୁ ଗଲା। ସେ ବହୁତ ସମୟ ଯାଏଁ ଖାଇବା ଖୋଜିଲା, ହେଲେ ପାଇଲାନି। କିଛି ଦୂର ଗଲା ପରେ ସେ ଦେଖିଲା ଗୋଟେ ବୁଢ଼ୀ ଗଛ ତଳେ ବସିଛି।
से बहुत दुर्बल देखा जाउथिला आउ पानी पानी कहि चित्कार करूथिला। एमिति देखि माँ चढ़ी से बुढ़ी पाखकु गला। पानी पानी मते भारी शोष लागुचि, किए मते डिके पानी दियो नहले मु मरी जीवी। बुढ़ी माँ तुमको शोष लागुचि, टिके अपेक्षा कर मु एपे पानी आनी देउचि, तुमरो किछि हेबनी। एमिति कहि माँ चढ़ी पानी खोजिबा पई गला। किछि समय खोजिला परे से गोटे झरणा देखिला। गोटे पत्र रे पानी नै से बुढ़ी माँ पाखो गला। पानी पीला परे बुढ़ी माँ सुस्थ हो गला। बहुत बहुत धन्यवाद चढ़ी, मो ए रास्तारे जाउथबा प्रत्येक लोकंको साहाज्य मागिछि, हेले मते केही साहाज्य कले नाही। तू गोटे छोट चढ़ई हे मो जीवन बंचेलु, मो तोरे उपकार केबे भी भूलिबिनी। बुढ़ी माँ तुम्हे असुस्थ थिला, तुमको साहाज्य करिबा मोर कर्तव्य। आरे चढ़ई तो मन एते दुख कौन पाई? ना ना बुढ़ी माँ सेमिति किछि नुह। मते मिछ काहेकि कहुछु कहिलु? तो मुह देखिले जणा पड़ुछि तो बहुत दुखरे अछु। अच्छा कहिलु कौन हेछि तोर? चढ़ई बुढ़ी माँ को सबु घटना कहिला। सबु शुणी बुढ़ी माँ चढ़ई को गोटे मंजी देला। एटा कौन बुढ़ी माँ? एटा गोटे जादुर मंजी। चढ़ई तु ए मंजी प्रति जो गछ इच्छा करिबु ए मंजी तते से गछ देव, हेले हाँ राति रे ही मंजी को लगेबु। चढ़ई बुढ़ी माँ को धन्यवाद जणई मंजी धरी घर को फेरिला। राति रे से मंजी पतिला आउ कहिला, मु आगरु तरभुज व्यवसाय करूथिली, मो व्यवसाय भी भल चलीथिला, हे मंजी मते गोटे तरभुज गछ दियो। एमिति कहि माँ चढ़ी मंजी पोति सोइबा पई चलीगला। मंजी पोतिबार किछि समय परे ही मंजीरु गछ बाहरी बहुत बड़ हेगला आउ सेथिरे सात रंगर तरभुज फळिला, जेमिति कि लाल नील सबुज हळदिया, एमिति नाना रंगर तरभुज से गछरे फळिथिला। सकाळे चढ़ीचुआ घर बाहरी एते बड़ गोटे तरभुज गछ देखि आश्चर्य हेगला आउ तार माँ को डाकिला, माँ माँ देखिब आस केते बड़ गोटे तरभुज गछ आउ सेथिरे केते रंगर तरभुज फळिछि। छुआर पाटी शुणी माँ चढ़ी शीघ्र घर बाहर को आसिला। एते बड़ गोटे तरभुज गछ देखि से भी आश्चर्य हेगला, माँ मु मो जीवन रे केबे भी एते बड़ तरभुज गछ देखि नथिली। आरे माँ तू केमिति देखिबु, मु तो मो जीवन रे एते बड़ तरभुज गछ देखि नथिली। ए सबु हेला केमिति? बुढ़ी माँ सत कहुथिले एटा सतरे जादुर मंजी। जहा भी हेइछि बहुत भल हेइछि माँ, एबे तुम्हें पुणी थरे बजार रे तरभुज बिक्री करि परिबो, आमर आउ किछि अभाव रहिबनी। माँ तरभुज सब देखिबा को बहुत सुंदर हेइछि, मते गोटे खाइबा को दियो ना। माँ चढ़ेटी गोटे तरभुज तोली ता छुआ को खाइबा पई देला। तरभुजर स्वाद बहुत भल हेइथिला। चढ़े छुआ भी से मीठा तरभुज खाई खूब खुशी हेगला। तापर माँ चढ़ी किछि तरभुज तोली बजार को नेला बिक्री करिबा पई। बजार रे सात रंगर तरभुज देखि अन्य चढ़ी माने भी बहुत आश्चर्य हेगले। सबु चढ़ई माँ चढ़ी पाख गुले, आरे वाह चढ़ई तो पाखरे इते सुंदर सुंदर तरभुज अच्छे, मते गोटे हलदिया तरभुज दे। चढ़ई मते लाल तरभुज टी दे। किछि समय रे ही चढ़ई माने माँ चढ़ी पाखरु तार सबु तरभुज किणी नेले। से दिन माँ चढ़ीर भल रोजगार हेला। चढ़ई को से तरभुज बहुत मीठा लागुथिला, जा फळरे प्रतिदिन जंगलर सबु चढ़ई माँ चढ़ी पाखरु तरभुज किणुथिले। धीरे धीरे माँ चढ़ईटी बहुत धनी हेगला। से कृषक चढ़ई को भी ता सात रंगर तरभुज देला। सेपटे एते दिन धरी काऊ पाखरु तरभुज किणिथिबा चढ़ई माने जाणी जाइथिले जे काऊ औषध मिसई तरभुज बिक्री करुछि, आउ केही भी ता पाखरु तरभुज किणु नथिले। काऊ जेते कम दाम रे तरभुज बिकिले भी केही ता पाखरु तरभुज किणिलेनी। धीरे धीरे काऊर सबु तरभुज पची नष्ट हेगला।
ता बगीचार अवस्था देखी से बहुत मन दुख कला आउ निजर फूल बुझिपारा। मु लोभरे पड़ी मो तरभुजरे औषध मिसौली चढ़ेर भी केते क्षति करिछि आज मते तार शास्ति मिलुछि। सेपटे माँ चढ़ेर तरभुज समस्ते बहुत पसंद करुथिले। दूर दूर जंगलर चढ़े आसी माँ चढ़े पाखरु तरभुज किणी नौथिले। एमिती पुणी थरे माँ चढ़ी ता छुआ सांगरे खुशी रहिला। बहुत दिन पूर्वे गोटे राज्य रे एलिना नामरे जणे राजकुमारी तांका माता पितांका सह रहुथिले। राजकुमारी देखिबाकु बहुत सुंदर थिले। राजकुमारी को विवाह बयस हो जाइतिला। अनेक राज्यरु राजकुमारी को बाहागर पई प्रस्ताव आसीथिला। हेले राजकुमारी काहाकु भी पसंद करु नथिले। जौति पई राजा राणी राजकुमारी को बाहागर को नै सबबले चिंता रे रहुथिले। दिने पड़ोसी राज्यर जणे राजा विजय कुमार राजकुमारी एलिना को सुंदरता विषय रे सुनी राजकुमारी को देखा करिबा पई तांका राज्य को आसिले। राजा विजय कुमार सम्मान रे स्वागत कले। किछि समय परे राजकुमारी एलिना विजय कुमार सामना को आसिले। प्रथम देखारु ही विजय कुमार राजकुमारी को खूब पसंद कले। से राजकुमारी को विवाह करिबा पई राजा पाखरे प्रस्ताव रखिले। महाराज राजकुमारी मोर पसंद हेइछंती मु तांकु विवाह करी मो राणी करबा को चाहूची। किंतु बापा विजय कुमार मोर पसंद नुहंती मु ए बाहागर रे राजी नुह। ठीक अछि मा जदी तू ए बाहागर रे राजी नुह मु तते बाध्य करिबिनी। राजा विजय कुमार खरा भाबिबेनी मो झियो ए बाहागर रे राजी नुह मु ताकु बाध्य करि पारिबिनी। एमिति सुणी राजा विजय कुमार खूब अपमानित हेले आ रागी गले। महाराज मु एते बड़ राज्यर राजा मु निजे आसी राजकुमारी को बाहा प्रस्ताव देली एटा आपण मान को पई सौभाग्यर कथा। हेले आपण माने मते अपमान दे किछि ठीक कले नाही मु ए अपमान रो प्रतिशोध नेबी। एमिति रागी राजा विजय कुमार सेठर चली गले। राणी विजय कुमार को धमक सुनी खूब डरी गले। हे भगवान राजा विजय कुमार को रोगी किछि ठीक हैला नाही से अनेक प्रकार जादू विद्या जानिछि जदि से एलिनार किसी क्षति करदेव। माँ तुम्हें चिंता करनी आम राज्य भी कम नुह जदि युद्ध हैला आमे बहुत सहजरे राजा विजय कुमार को हरी पारू। सेपटे राजा विजय कुमार खूब जोरे रागी जाइला। से निज प्रसाद को फेरी आसला। राजा निज जादू विद्या करुवा कक्ष को गला। जो राजकुमारी को नहीं राजा एत गर्व करुची मु से राजकुमारी को एमिति दंड देबी राजा कहा अगरे मुह देखि पारिबनी। एमिति कहि राजा विजय कुमार गोटे मंत्र पढ़िले आउ एक कला जादू कले। जाद्वारा सुंदरी राजकुमारी गोटे बिलेरे परिणत हे गले। अरे ये कौन हे गला मु बिले केमिति पलटि गले। राजकुमारी कांदी कांदी राजा राणी को पाख को गले। आम महलरे ए बिले कोड आसिला प्रहरी जल्दी ए बिलई को प्रसाद भितर बाहर कर। नाई बापा मु आपन को झिया राजकुमारी एलिना मु जानिनी मोर एमिति रूप केमिति हैला। राजकुमारी एलिना मा तोरे अवस्था केमिति हैला। मु तुमको कहिथिली ना राजा विजय कुमार सह शत्रुता करनी से ही किछि कला जादू करी मो झिया को एमिति कर देथिबो। एमिति सुणी राजा खूब जोरे रागी गले। से विजय कुमार युद्ध करने प्रस्तुत हेले राणी अटकैले। आगो आम झील केमी ठीक हे से कथा चिंता करतु महाराज आपण प्रतिशोध पछरे भी नहीं पारे। राणी कथा शुणी राजा टिके शांत हेले। से राज्यर प्रमुख वैद्य तांत्रिक आ साधु को डाकिले। समस्ते जिते चेष्टा कले भी राजकुमारी पूर्व अवस्था को फेरे आनी पारे। एमिति देखि राजा राणी दुखरे भांगी पड़िले। समस्ते सेठारु जीवा परे जणे साधु राजांका पाखकु आसिले आउ कहिले महाराज एठारु किछि दूररे गोटे घंच जंगल अछि। से जंगल मझिरे गोटे लाल पद्मर पोखरी अछि। से लाल पद्मरे खूब शक्ति अछि। से जे कोनसी भी कला जादूकु खंडन करि पारिबो। से लाल पद्मकु जदि आमे राजकुमारीकु स्पर्श करैबा राजकुमारी निश्चय ठीक है जीवे। किंतु महाराज
से लाल पद्मको आणिबा एते सहज नुह कारण से पोखरीरे बहुत गुड़िए लाल पद्म अच्छी प्रकृत लाल पद्म ही कला जादू को खंडन करिपारिब ताकू चिन्हिके आणिबा बहुत कष्ट काम जदि केही भूल पद्म नै आसिला तेबे तार मृत्यु सुनिश्चित एमिति शुणी राजा प्रसादर सबु कर्मचारी मानंकु एकथा जणैले आउ जिए भी से लाल पद्म को आनी राजकुमारी को ठीक करदेव राजा ताकु बहुत पुरस्कार देवे बोली कहिले हेले मृत्यु भय रे केही भी से पोखरी को जीवापाई साहस कले नहीं माळीर पु राजेश से पोखरी को जीवापाई राजी हेगला महाराज मु से पोखरी को जाई लाल पद्म आनिबी राजेश मु तोर साहस देखी बहुत खुशी जदि तु लाल पद्म आनी मो झियो को ठीक करदेबु मु मो झियो सांगरी तोर बाहागर करदेबी ना महाराज मु राजकुमारी को योग्य नुह मु केवल मो कर्तव्य करिबी एमिति कहि राजेश से लाल पद्मर पोखरी को गला पोखरी पाखरे पहुँचिबा परे हठात गोटी परी पोखरी रु बाहरी आसिला राजेश तू एठा को काहे के आसीचु मु ए लाल पद्म पोखरी रे परी जदि तू सठिक पद्म चिन्हि पारिबुनी तेबे तोर मृत्यु घटिबो फेरि जा तू एठु ना परी राजकुमारी को ठीक करिबा पई जदि मोर जीवन चली गला तेबे मु ताको मोर सौभाग्य भाबीबी मोर तते सतर्क करिबार थिला मु करि देली आगो को तो इच्छा एमिति कहि परी सेठार चली गला राजेश पोखरी को भलो भाबरे देखिला सेठारे अनेक गुड़िए लाल पद्म थिला सबु लाल पद्म एका भड़ी देखा जाउथिला प्रकृत पद्म को चिन्हिबा बहुत कष्ट थिला राजेश बहुत समय जाए से पोखरी रहिला आउ गोटी गोटी करी भलो भाबरी से पद्म गुड़ी को देखिला राजेश खूब बुद्धिमान थिला ए सबु पद्म फूल भितरी केवल गोटी पद्म फूलर छाई पोखरी रे पड़ी ता माने सेइटा ही प्रकृत पद्म राजेशर एपरी कहिबा परे परे ही से पद्म आपे आपे आसी राजेशर हातरे पड़िगला राजेश से पद्म को धरी राजा महल को फेरिला से लाल पद्म को जेमिति राजकुमारी को स्पर्श करिला राजकुमारी तुरंत निज प्रकृत रूप को चली आसिले एसबु देखि राजाराणी खूब खुशी होगले राजकुमारी राजेश को विवाह करिया पे इच्छा प्रकाश कले राजा मध्य खुशी से दुई जणकर बाहागर करदेले